Hello friends, welcome to Learning with Juhi Goyal. Here in this video, we will be going to study about objects and classes. So let's start off with objects. So in simple terms, in general terms, forget about Java. What is called object? What is object? So object that can be visible, that can be touched. See the objects around you. You can see pencil box, your pen, a book, a laptop in your hand, anything, a phone, mobile, these are all objects. For example, book, fan, apple, television, etc. So there are so many objects that exist that you can see, that you can touch. So something that exists in abstract form towards which some action can be performed. For example, if you have book, that book can be read. So jo reading function hai, wo hum kis pe apply kar rahe hai? Book pe hum kuch action perform kar rahe hai book pe. That is also object. Bank account. So bank account ko hum touch to kar nahi sakte, visible bhi nahi hai. But hum usme kuch action to perform kar rahe hai. That is money transfer. So that is also object. So next, let us understand with an example. There are two objects, or you can say two fruits, strawberry and orange. So in general we say that these are two fruits, one is strawberry and one is orange. Let us see their characteristics. First is shape and color of strawberry, that is heart shape and red color. Now with orange, shape is spherical, color is orange. Now here you can see that characteristics of strawberry and this orange are same, like shape and color. Forget about values. We are not talking about values here. We are talking about characteristics. See, shape is here, color is here, shape is here, color is here. So these two objects are sharing same common characteristics. Shape, color, shape, color. Next with behavior. The behavior is of strawberry is juicy and sweet. That taste. Taste is the behavior of this fruit, strawberry. That is juicy and sweet. Now with orange, again it is also having behavior as taste, juicy and sweet. So now state. State can be specific case like half eaten or fully eaten. I mean, khatam hi ho gaya. So state is half eaten. Similar with orange, state is half eaten. So here you can see that the characteristics of these two fruits are same. Shape, color, shape, color. Behavior is also same. Taste, taste. State is also same. State, state. We are not talking about values over here. We are talking about this characteristics, behavior and state. So both the objects are same. They are having same characteristics. They are having same characteristics, same behavior, same state. So these are two objects, because we can see them, we can touch them. Okay, now let us take another example. This is strawberry and this is fan. Now here you will observe that this is fruit and this is electronic item. So inki kya characteristic, behavior, state ke same honge? Let us see. कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा स्ट्रॉबेरी का? वही शेप होगा, इसका कलर हो गया हर्ट, हो गया शेप और कलर हो गया रेड. बट क्या फैन का, ये जो फैन है, क्या फैन का शेप होगा कुछ? कलर तो ठीक है, शेप क्या होगा इसका? इसमें मोटर है, इसमें ब्लेड्स है, इसका कलर तो ठीक है, कॉमन हो गया, बट शेप तो कॉमन नहीं हो सकता ना. क्या इसमें स्ट्रॉबेरी में क्या मोटर ब्लेड्स कुछ ऐसा लग रहा है? नहीं ना. तो ये दो क्या हो गया, डिफरेंट हो गए इनके कैरेक्टरिस्टिक्स, राइट? कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स और डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स में ये डिफरेंस है. फर्स्ट एग्जाम्पल में हमारे सेम कैरेक्टरिस्टिक्स थे, शेप, कलर, शेप, कलर. बट इसमें शेप की जगह क्या हो गया, इसके और पार्ट्स आ गए. सिमिलरली विद बिहेवियर, इसका बिहेवियर क्या है? टेस्ट. इसका स्ट्रॉबेरी का बिहेवियर क्या है? टेस्ट. बट क्या फैन का कोई टेस्ट होता है? नो. तो फैन में क्या है? रोटेट एट सम स्पीड लेवल. इसका बिहेवियर है ये, कि कैसे फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, कि हाँ इस कुछ स्पीड लेवल्स पे ये रोटेट करता है. स्टेट ऑफ स्ट्रॉबेरी इज हाफ इटन. अभी फैन का तो नहीं हो सकता ना कि हाफ इटन फैन होगा, तो इसका स्टेट भी डिफरेंट होगा. स्टेट क्या होगा इसका? स्टिल और रोटेटिंग, या तो चल रहा है या फिर रुका हुआ है. सो ये टू ऑब्जेक्ट्स जो है, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है, बिहेवियर अलग है एंड स्टेट अलग है. सो दीज आर टू ऑब्जेक्ट्स. ये ऑब्जेक्ट्स तो है बट सेम टाइप के नहीं है, राइट? ये टू ऑब्जेक्ट्स तो है, स्ट्रॉबेरी एंड फैन. ये फ्रूट टाइप का ऑब्जेक्ट है और ये एक इलेक्ट्रॉनिक आइटम टाइप का ऑब्जेक्ट है.
सो दीज आर टू ऑब्जेक्ट बट आर नॉट ऑफ सेम टाइप, क्योंकि इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, शेप कलर, इसमें शेप तो है नहीं, इसका बिहेवियर क्या, टेस्ट, इसका कोई टेस्ट तो है नहीं, तो इसका बिहेवियर क्या, ये रोटेट करता है कुछ स्पीड, लेवल स्पीड, इसका स्टेट क्या, ये हाफ इटन भी हो सकता है, इसका स्टेट क्या, स्टिल और रोटेटिंग, या तो चल रहा होगा या रुका हुआ होगा, राइट. सो इसमें हमने क्या कंक्लूड किया कि ऑब्जेक्ट्स तो हैं बट इनके सेम टाइप नहीं है, क्यों, क्योंकि सेम कैरेक्टरिस्टिक शेयर नहीं कर रहे, सेम बिहेवियर शेयर नहीं कर रहे एंड सेम स्टेट शेयर नहीं कर रहे. सो दीज आर टू ऑब्जेक्ट्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स. सो वॉट इज क्लास? क्लास इज अ ब्लूप्रिंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स दैट आर कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स. जो हम बोल रहे हैं इसमें ये है कि जो क्लास जो होगी वो होगी जो उन ऑब्जेक्ट्स के लिए जिनके कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे और कॉमन बिहेवियर होंगे. जैसे कि हमने पहले वाले एग्जाम्पल में देखा था, फर्स्ट एग्जाम्पल में, उसको हम ऑरेंज और स्ट्रॉबेरीज जो थे वो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स और कॉमन बिहेवियर शेयर कर रहे थे, राइट. तो उसके जो ब्लू प्रिंट हो गया उसको हम क्या कहेंगे, क्लास. उस क्लास का नाम हम क्या दे सकते हैं, फ्रूट. मतलब एक जनरल हम एक ब्लू प्रिंट क्या बना दिया, हमने एक जनरल कि उसको एक क्लास दे दी, हमने उसको क्या दिया, फ्रूट, कि फ्रूट टाइप के दो हैं, ऑरेंज एंड स्ट्रॉबेरी. तो ये क्या हो गया, इसकी क्लास को हम क्या कह सकते हैं, फ्रूट क्लास. बट स्ट्रॉबेरी एंड फैन जो हमने सेकेंड एग्जाम्पल देखा वो ऑब्जेक्ट्स तो थे बट सेम क्लास के नहीं थे, क्योंकि वो उनके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स और डिफरेंट बिहेवियर थे. हमने देखा था ना कि उनके वो उसका स्टेट क्या था, हाफ रिटर्न हो सकता था, और उसका क्या था, रोटेटिंग और स्टिल. तो क्या है कि इनके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स और बिहेवियर है वो सेम क्लास के मेंबर्स नहीं हो सकते. लेट अस टेक एन एग्जाम्पल. दिस इज अ क्लास आई एम शोइंग, दिस इज अ बाउंड्री, राइट. दिस इज अ बाउंड्री. आई हैव गिवन द नेम टू द क्लास एज कार. ये कार हो गई, और कार किसका नाम है, क्लास का. अब उसके होंगे कुछ प्रॉपर्टीज. प्रॉपर्टीज होंगे कार के क्या क्या हो सकते हैं, कलर, उसकी सिटिंग कैपेसिटी हो सकती है, उसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी, ये सब क्या होगी, उसकी प्रॉपर्टीज हो गई. नेक्स्ट उसके मेथड्स होंगे. मेथड्स क्या होंगे, उसमें इग्निशन, उसके एक्सेलरेशन, चेंजिंग गियर्स, ये सब क्या होंगे, उसके मेथड्स हो गए. तो अब हमने क्या किया, नेक्स्ट वी डिड इज हमने इसका एक इंस्टेंस क्रिएट किया. वी हैव क्रिएटेड द इंस्टेंस और ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट की कार. अब हम क्या करेंगे, ये तो हमारी क्लास होगी, इसमें कोई हमने वैल्यूज प्रोवाइड नहीं कर की, एक ब्लू प्रिंट है क्लास का, एक ऑब्जेक्ट का. ऑब्जेक्ट का क्या है, ये ब्लू प्रिंट है कि इस टाइप का कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट हो सकता है जो कि कार टाइप का होगा. अब हमने किसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, ठीक है. अब हम क्या करेंगे, इसमें इसको वैल्यूज प्रोवाइड करेंगे. लेट सी, दिस इज अ कार ऑब्जेक्ट दैट वी हैव क्रिएटेड, यू कैन कॉल इट एज इंस्टेंस. अब हमने वैल्यूज प्रोवाइड करी है, देखो कलर प्रॉपर्टीज ही उसका हमने क्या दिया, ग्रीन कलर. सिटिंग कैपेसिटी इज 4, फ्यूल टैंक कैपेसिटी इज 43 लीटर्स. सो अब हमने क्या किया, हमने एक कार टाइप क्लास थी, हमने उसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया फिएट 123 टाइप का. सो कार हियर, कार क्लास जस्ट डिस्क्राइब्स हाउ अ कार शुड बी लाइक. कार क्लास क्या डिस्क्राइब कर रही है कि कार कैसी दिखनी चाहिए, उसमें क्या क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, क्या क्या मेथड्स होने चाहिए. बट क्लास क्या करती है, वो सॉरी ऑब्जेक्ट क्या करता है, कार ऑब्जेक्ट मेक इट रियल बाय असाइनिंग वैल्यूज टू प्रॉपर्टीज. हियर यू कैन सी दैट कार ऑब्जेक्ट में क्या हुआ है कि उसको वैल्यूज प्रोवाइड करी गई है प्रॉपर्टीज को, तो ये एक रियल एंटिटी बन गई है, राइट. नाउ लेट अस टेक एज अनदर एग्जाम्पल, डॉग. डॉग क्लास वी हैव क्रिएटेड, दिस इज अ क्लास नेम डॉग. दीज आर द प्रॉपर्टीज, कलर, हाइट, वेट एंड ब्रीड. सो दिस कुड बी द प्रॉपर्टीज ऑफ अ डॉग. एंड वॉक, जम्प, सिट आर द मेथड्स. नाउ वील क्रिएट फर्स्ट इंस्टेंस और फर्स्ट ऑब्जेक्ट नेम एज डॉग वन. सो वी हैव हियर, वी हैव असाइन द वैल्यूज टू द प्रॉपर्टीज. हियर यू कैन सी दैट दिस इज द ऑब्जेक्ट वी हैव क्रिएटेड ऑफ टाइप क्लास डॉग, एंड वी हैव असाइन द वैल्यूज टू दिस प्रॉपर्टीज. तो अभी रियल वर्ल्ड एंटिटी बन गया, राइट. नाउ वी हैव अगेन, वी आर क्रिएटिंग सेकेंड ऑब्जेक्ट, वी हैव नेम्ड इट एज डॉग टू. सो हियर यू कैन सी दैट दे आर हैविंग द सेम प्रॉपर्टीज, कलर, हाइट, वेट, ब्रीड. सो दीज आर द टू ऑब्जेक्ट्स
of the same class named as dog 1, dog 2. Okay. So, class, basically what is class? Class defines an outline. This is an outline based on which actual objects are created. यहाँ पे हमने two actual objects create किया, real world entities create करी है. So, वो हमने create किस पे करी है? हमने इस class के basis पे करी है. तो class क्या करती है? एक outline define करती है जिसके base पे objects create किए जाते हैं. Alright? So, what is class? Class is actually a blueprint of a set of objects that have common characteristics and behavior. जैसे कि आपने example में देखा था, dog वाले example में, तो हमने क्या किया? Set of objects there were two dogs, उनके common characteristics and behavior थे. So or you can say that class is just a blueprint, a logical description है. देखो हमने वहाँ पे values तो provide नहीं करते ना, class में हम सिर्फ एक blueprint बनाते हैं उसका. जिसमें कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, कुछ मेथड्स होते हैं, बट ऑब्जेक्ट क्या करता है? वो एक्चुअल इंस्टेंस क्रिएट करता है, वो एक्चुअल एंटिटी क्रिएट करता है. इसका एक स्पेसिफिक नेम होता है, जैसे हमने वहां पे दिया था डॉग वन एंड डॉग टू, जिनकी प्रॉपरली डिफाइंड वैल्यूज होती है हर एक प्रॉपर्टी एंड बिहेवियर की. हमने हर एक प्रॉपर्टीज पे उसकी पर्टिकुलर वैल्यूज असाइन करी थी. तो क्लास क्या होता है? एक ब्लू प्रिंट होता है, एक लॉजिकल डिस्क्रिप्शन है खाली उसका, और ऑब्जेक्ट क्या है? हमने उसको वैल्यूज प्रोवाइड कर दी. फॉर एग्जाम्पल, मतलब जनरल समझते हैं कि फ्रूट क्या हो गया? फ्रूट एक क्लास हो गई, उसमें एप्पल, मैंगो, बनाना, स्ट्रॉबेरी, सोन, वो सब उसके ऑब्जेक्ट्स हो गए, जिसमें हमने उनकी वैल्यूज असाइन कर दी. उसका नेम क्या है, उसका कलर क्या है, उसका वेट कितना, उसका शेप कैसी है, उसका साइज कैसा है. ऑलराइट, सो इन नेक्स्ट वीडियो वी विल कवर मोर ऑन ऑब्जेक्ट्स, implementing classes and objects in programming terms. So if you like my video, please like and subscribe to my channel and share it with your friends too. And if you have any doubt or query, you can write that in the comment section. So learning with Juhi Goel, till then take care, bye bye.